हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो एक और वीडियो के साथ मैं वापस आ गई हूँ। आज का व्लॉग जो है थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। लास्ट व्लॉग को आपने बहुत ज्यादा प्यार दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो पहली फुर्सत में जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको मेरे व्लॉग के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। सीन ये है कि आपको मैं नॉर्दर्न बाईपास की मंडी तो घुमा चुकी थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ा सा ट्विस्ट लेके आते हैं, क्योंकि नॉर्दर्न बाईपास तो चलता रहेगा। तो आज हम जा रहे हैं गदाब के एक दो फार्म हाउसेस को चेक करने के लिए, और उसके बाद हम एक और जगह जाने वाले हैं। वो थोड़ा सा सरप्राइज है, उसके लिए आपको ब्लॉग एंड तक देखना पड़ेगा। सीन ये है कि हम ऑलरेडी लेट हो रहे हैं, सो कपड़े चेंज करते हैं और डायरेक्ट निकलते हैं। अब मैं मिलती हूँ आपसे डायरेक्ट गाड़ी में। बगैर टाइम ज़ाया किए हम निकल चुके हैं अपनी मंजिल की जानिब। जो चूँकि बकरा ईद का सीज़न है तो ज़्यादा से ज़्यादा व्लॉग्स और शॉर्ट्स जो होंगे मेरी मंडी के बारे में होंगे, फार्म हाउसेस के बारे में होंगे। जितना ज़्यादा मैं गाय बकरे दिखा सकूँगी उतना मैं दिखाऊँगी, क्योंकि मुझे पर्सनली गाय बकरों का बहुत ज़्यादा शौक है और बकरा ईद के टाइम पे मैं हो जाती हूँ लिटरली पागल। सो येस, दिस इज़ इट। आज का व्लॉग हम ऑफिशियली करते हैं यहाँ से स्टार्ट। और अगर हम जल्दी फ्री हो गए तो हम जाएंगे जमील वीमेन सोसाइटी, बिकॉज उधर भी बहुत ज़बरदस्त किस्म की मंडी लगती है। ऑब्वियसली पूरी मंडी नहीं घूम पाएंगे, सिर्फ सामने सामने से जितना पॉसिबल हुआ उतना घूम लेंगे। और गाइस ये देखें, मतलब लिटरली इन्होंने मरे हुए जानवर रोड पे छोड़ दिए हैं। तो जी फाइनली हम पहुंच चुके हैं फार्म हाउस जहां पे हम जानवर देखने आए थे। तो उतर के आपको दिखाते हैं। तो जी उतरते ही हमारा वेलकम करने के लिए ये सब खड़े हुए हैं और ये ऐसे हमें देख रहे हैं जैसे पता नहीं हम कौन है। लाइक लिटरली इन सब की शक्लें इधर हैं। यहाँ पे सिर्फ बैल और गायें नहीं हैं, बल्कि इधर इन्होंने भैंसों का भी जो है वो खोला हुआ है, बिकॉज ये नागौरी वाले हैं। सो इनका दूध की सप्लाई वगैरह जो है वो चलती रहती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी सारी भैंसें हैं। मुझे लिटरली भैंसों से बहुत डर लगता है, बिकॉज इन लोगों का भरोसा नहीं होता कब इनका दिमाग चला जाए। वैसे भरोसा तो किसी भी जानवर का नहीं होता, खैर। पहले स्टार्ट करते हैं बछड़ों से। माशाल्लाह यहाँ पे बछड़े एक से बढ़कर एक हैं। बछड़ियों में थोड़ी सी वैरायटी इनके पास कम है, पर आप ये ब्लैक वाला बछड़ा देखें। और ना सिर्फ बछड़े और बच्चिया के, यहाँ पे 4 बहुत प्यारे बच्चे भी हैं, आप देख सकते हैं। इसमें से सिर्फ एक बच्चिया है, बाकी सारे बछड़े हैं। और यहाँ पे ज़्यादा, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भैंसें ज़्यादा हैं, तो पहले अच्छी तरह से हम जो है भैंसों का एरिया देख लेते हैं कि वो कैसा है। और ये वाली भैंस हमारे आने से पहले ही अलर्ट हो गई है। एक तो ये देखिए पहले से गुड़ाने लगी। अब मुझे नहीं पता वीडियो में आवाज़ आ रही है कि नहीं, और ये उठ भी गई। वाओ शिट, इतने गुस्से में ये लोग देखते हैं ना, आई स्वेयर। और जिस हिसाब से ये उठी है, बॉस यहाँ पे बहुत डेंजर, ओ माय गॉड, उसे मारने की भी कोशिश किया है। तो यहाँ पे जितने भी जानवर है, या तो वो हाइपर है या तो वो बहुत ज़्यादा मारने धारने वाले हैं। रिजेक्टेड। ये अभी भी मेरे को गुस्से में देख रही है। अगर ये स्टैंड नहीं होते ना, और ये भी इधर आ रही है, शिट। मैं कह रही थी अगर ये स्टैंड नहीं होते तो डेफिनेटली ये लोग मेरे ऊपर अटैक करना चाह रहे थे, लेकिन तुम लोग मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि तुम लोग स्टैंड के उस तरफ हो और मैं स्टैंड के इस तरफ हूँ, और मेरे को सुन ऐसे रहे जैसे ना सब समझ आ रहा हो। ये यहाँ इनके पास बछड़ियों की वैरायटी है जो कि बहुत जल्द मंडी में जाने वाली है। मुझे ये 2 वाइट वाली और ये 2 रेड वाली बहुत ज़्यादा पसंद आई हैं। होपफुली इनकी जो इतनी भी जो है जानवर हैं वो थर्सडे या फ्राइडे तक जो है मंडी में उतर जाएंगे, क्योंकि मेनली ये इनके जितने भी फार्म्स होते हैं ये बहुत कोने में होते हैं, तो यहाँ पे इतना कोई पब्लिक जो है वो आ नहीं सकती। गाइस, जिस हिसाब से ये अभी भागती हुई इधर आई है ना, वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी, बट सीरियसली इसने जान निकाल दी थी। इतना भी टाइम नहीं था कि मैं कैमरा खोल के आप लोगों को दिखा सकूं। खुराट बेसिकली ये लोग हैं नहीं, बस हाइपर हुए हुए हैं। और अब आता है मेरा फेवरेट पार्ट, जिसमें होने जा रहे हैं दांत चेक। जिस हिसाब से ये आई थी, वैसे मुझे लग नहीं रहा था इतने आराम से दांत चेक करवा लेगी, लेकिन इसने चेक करवा ली है, पर माशाल्लाह से प्यारी है। अब टर्न आ गई है इस वाली की। इसका मुझे थोड़ा सा खुलने के लिए वेट है, बिकॉज मुझे पता है ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा नखरे करने वाली है। ये इतनी सीधी है नहीं, पता नहीं इनकी खुराक में ये लोग ऐसा क्या डाल रहे हैं। इन सब की ओवरऑल ये बहुत हाइपर हुए हुए हैं। और ये मोहतरमा भी आ चुकी हैं। अब इनके करेंगे दांत चेक, और एक बार इनको अच्छे से चला के चेक करेंगे, जो कि ये थोड़ी सी हैं अड़ियल टाइप की ये हैं। और ये मेरे को नहीं लग रहा, अभी से करना स्टार्ट कर दिया। कहा था मैंने
ये इतनी सीधी है नहीं जितनी ये बनती है। दांत कैसे चेक कराएगी, मुझे तो ये देखना बाकी है कि इसके दांत कैसे चेक होंगे। एक तो डर भी लग रहा होता है, वो शिट, इतना घुस के जो है आपको चेक करना होता है तो डर लगता है। तो फाइनली ये दो दांत की ही निकली, और इसके बारे में जो ओपिनियन था वो बिल्कुल सही था। दो दांत की है, बेचारी को आप कूल डाउन कर रहे हैं बिकॉज उसको बहुत ज़्यादा तंग कर दिया है हम लोगों ने। सो यस, प्यारी है माशाल्लाह। माशाल्लाह से जानवर यहाँ पे जो है बहुत फिट है माशाल्लाह से। नॉर्दर्न बाईपास की तरह जो है ये लोग मुंह खोल के कुछ भी नहीं मांग रहे। इनके रेट्स जो है काफ़ी मुनासिब है और जायज़ भी हैं जहाँ तक ये लग रहा है, बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे लोग इतने आ नहीं पाते। और इससे पहले कि मैं जो है कुछ रियलाइज़ कर पाती, ये मैडम अपने आप खुल गई और इन्होंने जो है हंगामा करना स्टार्ट कर दिया। मेरे को लग रहा था कि ये दोनों इतनी सीधी नहीं है जितनी ये लोग दिखती हैं। सो अब इसको बांध ही देंगे। तो जैसे ही मैंने उम्मीद की कि इसमें से कोई एक शरीफ जानवर आएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई भी शरीफ जानवर नहीं है। मस्ती वाले जानवर है। ये हाइपरनेस की मैं बात कर रही थी। ये जो हाइपरनेस है ना, अगर मैं इसको चलाने गई तो ये तो मेरे को अगले ही कोने में लेके जाएगी। आई स्वेयर, ये लोग तो फिर भी कंट्रोल कर पा रहे हैं। मैं अगर इसको करने पे आई तो आई एम सॉरी। ओ एक तो ये जो होता है ना, इससे तो मुझे स्पीचलेस कर दिया है। मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा कि ये ओबेसिटी भाई हमें हमारे पास नहीं आए। भाई साहब अभी ना 5 मिनट के अंदर अंदर मेरी हालत, 5 मिनट 5 सेकंड के अंदर अंदर मेरी हालत चांद नवाब के जैसी हो जाती जिस हिसाब से ये मेरे पीछे दौड़ के आई है। ये तो सबसे पहले रिजेक्टेड भाई। नहीं भाई, तुम बहुत डैमेज पहुंचाने वाली चीज़ हो, अभी भी नहीं सुधर रही है। ऐसे जानवरों को आप घर लेके जाएं और फिर अपना सुकून चैन नींद बर्बाद होते हुए देखें। ओ भाई साहब, ओ भाई ये सही है। ओश, आगे पीछे हर जगह से लात चला रही है ये। आई स्वेयर, इसको बिल्डिंग में ले जाएं ना। आपकी ईद पे धमाके ही धमाके हुए तो मेरा नाम बदल देना। तो बस ये ऐसा जानवर होना चाहिए कि मज़ा आ जाए। आपकी प्रोग्राम बढ़ गया आपका। इतनी सारी उछल कूद के बाद अब करने लगे हैं इसके दांत चेक। इसने तो वाकई में ठीक ठाक कंटेंट दे दिया। जिस हिसाब से ये उछल उछल के गई है, उतनी ही मेहनत मुशक्क़त ये करवा रही है अपने दांत दिखाने के लिए। और लिटरली 3 लोग जो है लाइन में खड़े हुए हैं एक का दांत देखने के लिए। मतलब सीरीज़ में इसने सही वाला ड्रामा किया है, मतलब फुल ड्रामेबाज है ये, अभी भी देखने लगे हुए। और मुझे यहाँ पे 2 क्यूट ट्विन जो है गायें नज़र आई हैं। ये दोनों वाकई में बिल्कुल ट्विन भाई बहन लग रहा है। ये देखो गाइस, बस लाइफ में इतना अमीर बनना है कि इस तरह चिल कर सकूं मैं, ये ख्वाहिश है। ये इतनी कोई आलसी है ना कि इससे समझ नहीं आ रहा है, इसको डिसाइड नहीं कर पा रही कि मैं उठूं बैठूं लेटूं, मैं क्या करूं। कोशिश कर रही है, उठा नहीं जा रहा, समझ से बाहर है। और ये देखो मेरे पे अटैक करने के लिए रेडी है। सो गाइज़, बस अब इस आखिरी की कैट वॉक देखना बाकी रह गई थी। सोचा कि इसकी भी कैट वॉक अच्छे से देख लेते हैं। और ये भी वैसे ही हाइपर हुई हुई है जैसे बाकी के सब लोग हाइपर हुए हुए हैं टेक्निकली। पर ये जो है सारे जानवरों का इनका तो अब तो आदत हो गई है, कोई हमें नई बात नहीं है इसके अंदर। ओह भाई, इससे पहले कि हमारी कोई हड्डी पसली एक हो, बेहतर यही है कि हम अब यहाँ से निकलने की करें। बहुत हो गया भाई, यहाँ से निकलने की करो। तो बस अब हमारी बहुत हो गई थी, अब इससे ज़्यादा हम अपने आप पे जो है वो ले नहीं सकते थे। सो अब हम यहाँ से निकल रहे हैं, एक और फार्म हाउस पे जाएंगे और वो टेक्निकली मेरे बाबा के दोस्त का है। सो अब हम वहाँ पे जाएंगे और उसके बाद अगर हमारे पास टाइम बचा और हम सही टाइम पे फारिग हो गए तो फिर जाएंगे ज़मीन में। हम यहाँ पे भी आ गए। ये वो वाले जानवर हैं जो अनसोल्ड हैं।
एंड इसके साथ और भी जानवर हैं जो बिल्कुल अनसोल्ड हैं, ये वाले भी बिल्कुल अनसोल्ड हैं। सो हम इनको देखने आए हैं। अनफॉर्चुनेटली हम लेट हो गए, यहाँ पे बहुत सारे जानवर थे। अब यहाँ पे जितने भी आपको जानवर नज़र आ रहे हैं वो सोल्ड आउट हैं, वो भी आपको मैं चल के दिखाती हूँ। बट आप सिर्फ स्पेस देखें, माशाल्लाह इनके पास कितना स्पेस है। मैंने देखा है गदाब के जितने भी फार्म हाउसेज हैं उन सबके पास ठीक ठाक जगह है, चाहे वो बाड़े वाले हों, चाहे वो कैटल फार्म वाले हों, मतलब सबके पास स्पेस है। ये सारे जानवर भी जो आप देख रहे हैं वो सब दिख चुके हैं। मुझे इनमें से पसंद आई थी, मैं आपको बताती हूँ मुझे कौन सी पसंद आई थी। एक मुझे ये ब्लैक एंड वाइट वाली पसंद आई थी, जिसके सर पे जो है वो पान टाइप बना हुआ, ये वाली ब्लैक एंड वाइट पसंद आई थी। और मुझे एक और पसंद आई थी कोने में, जो बिल्कुल बड़ी सी है। ये सब सोल्ड आउट है। ये वाली ब्राउन एंड वाइट जो है ये मुझे बहुत पसंद आई थी। और ये सम हाउ जो है हम थोड़ा सा लेट हो गए, तो इस वजह से जो है ऑलमोस्ट सारा माल बिक चुका है। सो आई गेस हमें वापस जाना पड़ेगा नॉर्दर्न बाईपास, हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। बट एनी विच वेज नसीब के सौदे होते हैं ये सब। तो यहाँ हमारी शान में जो है गायों का बुफे लगा दिया है इन्होंने। अब हमें इसमें से सेलेक्ट करना है कि हम जो है कौन सी वाली चूज़ करेंगे। ये वाली आउट ऑफ द ऑप्शन है, ये इनमें से सेलेक्ट करना है। एंड बिंगो, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था बिकॉज इतनी चॉइस नहीं थी हमारे पास, यही दो हमें जो है बेस्ट लग रही है। एक्चुअली हम जो सोच के आए थे वो हमें यहाँ पे मिला नहीं। गाइस आपने देखा कि एक शॉट में मरे हुए जानवर रोड के ऊपर डिकम्पोज होने के लिए उसको छोड़ दिया था। मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुई हूँ यार। 100 तरह की बीमारियाँ फैलेंगी जब ये जानवर डिकम्पोज होंगे, जो इंसानों को लगेंगे, जानवरों को लगेगा। यार आपके पास इतनी बड़ी जगहें हैं, आप खड्डा खोद के उसमें दफना दो, आपको रोड पे फेंकने की क्या ज़रूरत है। जानवरों से ज़्यादा जानवर जो है हम जैसे इंसान बने हुए हैं जो इसको होने दे रहे हैं। खैर ये सारी चीज़ें ना बहुत अपसेटिंग हो जाती हैं। एनी विच वेज लेट इट बी। अब हम जाएंगे जमीन मेमन सोसाइटी। अभी हो रहा है मगरिब का टाइम, और जब एक बार ये लोग सब नमाज वगैरह पढ़ के फ़ारिग हो जाएं तो फिर थोड़ी देर में यहाँ से हम निकलेंगे, फिर जमीन मेमन सोसाइटी जाएंगे, वहाँ की मंडी को करेंगे एक्सप्लोर। ज़्यादा नहीं घूमेंगे, सिर्फ सामने सामने से थोड़ा सा देख लेंगे बिकॉज बहुत ज़्यादा जो है थकन हो गई है। सो अब एक बार वहाँ पे पहुँच जाएं उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो हम आ चुके हैं जमीन मेमन, और यहाँ पे आते ही हमें एक जो है वाइट कलर की गाय पसंद आ गई है। बट अनफॉर्चुनेटली एक सीन है। तो सीन ये हो गया, ये तो ब्राउनी हमें यहाँ पे मिल गई, तो सीन ये हो गया कि जमीन मेमन तो हम आ गए, बट एक यहाँ पे मसला ये है, नॉर्दर्न बाईपास से ज़्यादा मुंह फाड़ के प्राइसेस जो है ये लोग बोल रहे हैं। मतलब उस वाली जो वाइट वाली थी उसके ऐसे ही बिना किसी वजह के इन्होंने जो है 8 लाख रुपए बोल दिए हैं। नॉर्दर्न बाईपास वाले एक्चुअली फ़िल्टर करके ज़्यादा से ज़्यादा 4.5 या 5 लाख बोलते हैं, बट इन्होंने तो उनको भी पीछे छोड़ दिया है। तो ये एक ब्लैक वाली थोड़ी सी हमें अभी समझ में आ रही है, क्योंकि ये थोड़ा सा जो है गोल जानवर है, तो ये थोड़ा पसंद आ रहा है। लेकिन अगेन थोड़ा है ना, प्राइस मैच नहीं कर रही है हमारे उससे। तो यहाँ पे हमें ये पसंद आई थी और एक और वाली पसंद आई थी जो इसी की जुड़वा है, जो कि ये वाली है। एक लंबी है एक गोल है, ये डिफरेंस है। बाकी यहाँ पे इसके अलावा तो कुछ पसंद आया नहीं। ये 2 गायें हैं और फिर बैल है। तो अब यहाँ से अभी हम निकल चुके हैं, सामने की थोड़ी सी मंडी एक्सप्लोर करेंगे। और ये मेरा जूता पडल में चला गया था, बिल्कुल कीचड़ वाले पडल के अंदर। यक, मेरे साथ ये सारे इंसिडेंट होते ही होते हैं। मैं मंडी जाऊँ और कुछ कांड ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। बट ये देख सकते हैं आप, अब ऑल द वे वापस चल के जा रहे हैं। एक तो पूरा दिन घूम घूम के ना थोड़ी हालत ख़राब हो ही जाती है, चाहे जो मर्ज़ी कर लो। सो निकलते निकलते भी हमने सोचा कि एक आध और जो है टेंट हम चेक कर लें। यहाँ हम आए हैं अल खलीज वाले के ऊपर, वहाँ पे हमें कोई वाइट वाली पसंद आ रही है लेकिन बहुत मारने वाली है ये।
मुझे इस बार अंदर से फीलिंग आ रही है कि हमारे जो भी जानवर होगा इस साल वो वाइट कलर का होगा फॉर श्योर, क्योंकि जा जाके हमारी नज़र जो है वाइट पे रुक रही है। आइदर वाइट और ब्राउन होगा या फिर जो है वाइट होगा। तो गाइज ऑलमोस्ट गाड़ी में बैठने से पहले पहले जो है मेरे को एक वाइट जानवर पसंद आ गया। मैंने अभी बोला था कि मुझे ऐसा लग रहा है वाइट जानवर आएगा, और मुझे एक और वाइट जानवर समझ में आ गया है। आपको नज़र आ रहा होगा, वाइट कभी मेरा फेवरेट कलर रहा नहीं है, लेकिन इस बार शायद सफ़ेद जानवर बहुत ही कोई प्यारे आए हैं कि उन पे दिल आ रहा है, मतलब देखते ही दिल आ रहा है। ये वाली भी देखें माशाल्लाह से कितनी प्यारी है। तो यार आप ये चीज़ देखो, मैं पहली बार लाइफ में किसी ऊँट को जो है सोते हुए देख रही हूँ, मतलब कि इतना बड़ा जानवर। मतलब सीरियस में मैंने गायों को सोते हुए देखा, बैलों को देखा है, भैंसों को देखा है, बट ये ऊँट को मैं लाइफ में पहली बार सोते हुए देख रही हूँ। आज पता नहीं मौसम में कुछ है जो सारे जानवर सोते हुए ही मिल रहे हैं हमें आज। कब से निकलने की कर रहे हैं लेकिन निकल पा नहीं रहे हैं। अब ये दोनों जो है आखिरी हमें पसंद आ गई है, लेकिन अगेन रेट पे सौदे हो नहीं रहे हैं बिकॉज मार्केट बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि अभी टाइम भी है टू बी वेरी ऑनेस्ट। लेकिन अब जो है बस हो गई है घूम घूम के। एक ये वाली पसंद आई है और ये वाइट वाली तो मैं ऑलरेडी जो है दूर से देख के आई थी। तो बस जी सौदा यहाँ पे ये लोग करने के मूड में है नहीं, तो इस व्लॉग को हम यहीं पे करते हैं एंड। बहुत ज़्यादा थकन हो गई है और अब बोला भी नहीं जा रहा है। सो यस, और अभी हमें आगे जाना है। सो मिलती हूँ आपसे अगले व्लॉग में।